أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. حضرات آج کی شام کارموڑی کی اس مسجد اہل حدیث میں تعلیم کے حوالے سے جو اجلاس منعقد ہے اس موقع سے میں آپ بھائیوں کے درمیان حاضر ہونے کی سعادت حاصل کرنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں اور پھر جماعت کے ذمہ داروں کا اور ساری جماعت کا شکر ادا کرتا ہوں اور اپنی گفتگو شروع کرنے سے پہلے میں اپنے محترم بھائی شیخ عبد الوکیل مدنی حفظہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. خاص طور پر ذمہ داروں نے جب مجھ سے کہا کہ دو خطابات رکھنے ہیں ایک اور عالم تو میں نے شیخ کا نام جو ہے تجویز کیا اور ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ میں پہلے شیخ سے اجازت لیتا اور پھر ذمہ داروں کو کنفرم کرتا لیکن میں نے شیخ سے پوچھے بغیر ان کی اجازت لیے بغیر کنفرم کر دیا. میں نے کہا کہ دوسرے مقرر شیخ عبد الوکیل ہوں گے اور شیخ کو بتایا کب جب اشتہار چھپ چکا. اشتہار چھپنے تک بھی شیخ کوئل نہیں. مجھے یقین تھا کہ شیخ ہرگز وہ معذرت نہیں کریں گے انکار نہیں کریں گے. وہ شیخ کی عادت ہے اللہ انہیں جزائے خیر دے. اشتہار چھپنے کے بعد میں بولا تو ایک ہی فون پہ شیخ جو ہے آمدہ ہو گئے. الحمدللہ اللہ رب العزت آپ کے آنے کو قبول فرمائے اور جو قیمتیں نصیحتیں آپ نے فرمائی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان قیمتی نصیحتوں سے ہم سب کو کما حقہ جو سبق اور جو درس اس سے حاصل کرنا چاہیے وہ درس اور وہ سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دیکھیے میں زیادہ گفتگو نہیں کروں گا چونکہ تعلیم کے حوالے سے بات چل رہی ہے اور اسی مناسبت سے میں نے سورۃ العلق کی وہ پانچ ابتدائی آیتیں پڑھی ہیں جن پانچ ابتدائی آیتوں کے ذریعے سے قرآن مجید کی وحی کا آغاز ہوا اور جن آیتوں کے ذریعے سے پیارے نبی صلوات اللہ وسلم علیہ کے سر پر تاج نبوت رکھا گیا. غور طلب بات ہے کہ اللہ کی آخری کتاب قرآن مجید شروع ہوتی ہے نزول کے اعتبار سے لفظ اقرا سے. یعنی قرآن کا پہلا ورڈ جو نازل ہوا ایک ہے ترتیب تلاوت. ترتیب تلاوت میں سورہ فاتحہ پہلے سورہ بقرہ سیکنڈ سورہ آل عمران تھرڈ وہ ایک ترتیب تلاوت. ایک ترتیب نزول قرآن مجید کی سورتوں کی نزول کی ایک ترتیب ہے. آسمان سے نازل ہونے کی ترتیب کے لحاظ سے سورۃ العلق پہلی سورت ہے اور اس کا پہلا لفظ کیا ہے اقرا پڑھو. یعنی اللہ کی آخری کتاب قرآن مجید جسے قیامت کی صبح تک روشنی کا مینار اور رہنما کتاب بن کر رہنا ہے وہ کتاب شروع ہوتی ہے اقرا کے حکم سے. پڑھو پڑھنا چاہیے علم حاصل کرنا چاہیے. اور بھی غور کیجیے کہ قرآن کی پہلی مخاطب قوم کون ہے عرب قوم ہے اور عرب قوم خود قرآن کے الفاظ میں ان پڑھ قوم ہے. قرآن عرب قوم کو بار بار الامیون الامیون کے لقب سے یاد کرتا ہے ان پڑھ قوم.
जो न लिखना जानती है न पढ़ना जानती है, ऐसी अनपढ़ कौम को पहला पैगाम दिया जाता है इक़्रा, मतलब ये हुआ, ये ऐलान था इस बात का कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु वसल्लम अलैहि की बेअसत के बाद, कुरान की वही के नुज़ूल के बाद अब इल्म की एक तहरीक शुरू होने वाली है, या पूरी दुनिया में एक तालीमी बेदारी आने वाली है। और आपने देखा कि ये बेदारी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात ही में, आपकी जिंदगी ही में, और आपके बाद ये सिलसिला दीनी उलूम से शुरू हुआ और दीनी उलूम से होते होते आगे दुनियावी उलूम में भी मुसलमानों ने इतनी तरक्की की, इतनी तरक्की की कि इस उम्मत की तारीख में बड़े बड़े साइंसदान पैदा हुए, बड़े बड़े साइंटिस्ट पैदा हुए। और आज भी अहले मगरिब और यूरोप के जो मुनसिफ मिजाज इंसाफ करने वाले दानिश्वर हैं, वो मानते हैं कि आज साइंस के नाम पे जो तरक्की हो रही है, आज गरचे हम मुसलमान पीछे हो गए, अंग्रेज और यूरोप इस तरक्की को लेके आगे बढ़ रहा है, लेकिन इसके मेमार अव्वल मुसलमान है, इसके फाउंडर्स कौन है, मुसलमान है। और आज भी जिन किताबों पर साइंस का दारोमदार है, वो किताबें मुसलमान दानिश्वरों की तरफ मंसूब है। अलगस प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि की बेअसत के बाद पढ़ने लिखने का रिवाज इस कदर आम हुआ, इल्म का शौक इस कदर बढ़ा, सब पढ़ने लगे, सब इल्म हासिल करने लगे, खुसूसन शरई इल्म, दीनी इल्म। उम्र की तफावत के बावजूद, उम्र के फर्क के बगैर, क्या बच्चे क्या बूढ़े, क्या जवान क्या आजाद, क्या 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 मर्द क्या औरत, क्या गुलाम क्या लौंडिया, सभी पढ़ने लगे। भी अभी आपने शेख की तकरीर में सुना, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि की तालीम है, मुस्लिम सोसाइटी की लौंडी भी अगर है उसे भी बगैर इल्म के नहीं रहना। लौंडी पुराने जमाने में देखो गुलाम और लौंडी का मतलब क्या है, आज घर में हमारे काम करने जो नौकरानी आती है ना, लौंडियों की हैसियत उनसे भी कई गुजरी थी। गुलाम और लौंडी वो किसी भी आदमी की मिल्कियत हुआ करते थे। गुलाम और लौंडी शरीयत ने कहा कि मुआशरे की लौंडियों को भी बगैर इल्म के नहीं रहना है। इल्म तालीम लौंडियों का भी हक है, तालीम हासिल करने के मौके लौंडियों को भी फराहम करने चाहिए। अब देखो इसका असर ये हुआ औरतों में, बच्चों में, बूढ़ों में, तालीम का ऐसा शौक और ऐसी तालीमी बेदारी आई। आप अंदाजा कीजिए कुतुबे अहादीस में एक वाकिया आता है उससे कि किस कदर इल्म का शौक लोगों के दिलों में आया, बच्चे औरतें सब किस कदर पढ़ने लगी, शरीयत का कितना गहरा इल्म उन्हें हासिल हुआ। एक भरी मजलिस में जहां सहाबा की एक तादाद थी, एक जी इल्म सहाबी हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु तकरीर कर रहे थे या गुफ्तगू कर रहे थे, गुफ्तगू करते हुए अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने गोदने वाली औरतों पर और गुदवाने वाली औरतों पर लानत भेजी है। गोदना किसे बोलते हैं, ये आजकल हमारी जबान में टैटूस बनाना बोलते हैं ना, गैर मुस्लिमीन में बहुत ज्यादा इसका कल्चर है कि यहाँ जो है अपने हाथ की कलाई पर किसी बुत की तस्वीर बना ली। ये नौजवान लड़के लड़कियां इश्क मोहब्बत के चक्कर में फंस कर अपने महबूब का नाम जो है लिखवा लिया, इसको अरबी जबान में वशम कहते हैं। और ये काम ज्यादातर औरतें किया करती थी, इसलिए हदीस में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत भेजी। ये सिर्फ जायज नहीं, कबीरा गुनाह है, जो इस तरह करेगा, जो जिसके साथ इस तरह किया जाएगा उन पर लानतें हैं। किसने लानत भेजी है, प्यारे नबी ने भेजी। अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह उन्होंने तकरीर करते हुए कहा, गुफ्तगू करते हुए, लोगों अल्लाह ताला ने ये वश्म करने वाली, गोदने वाली और गुदवाने वाली औरतों पर लानत भेजी है। मजलिस में एक खातून बैठी हुई थी, खवातीन के हिस्से से एक खातून उठती, ये गौर करने की बात, हमारी माए बहने भी मौजूद है,
एक खातून उठती है और उठकर अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु से कहती है कि ए अब्दुल्लाह बिन मसूद, आप फरमा रहे हैं कि अल्लाह ने लानत भेजी है गोदने वाली औरतों पर और गुदवाने वाली औरतों पर? मैंने पूरा कुरान पढ़ लिया, पूरे कुरान में कहीं नहीं है ये बात, कैसे बोल रहे हैं आप? अल्लाहु अकबर। हाँ, चैलेंज कर रही किससे? अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु जैसे जी इल्म सहाबी से। कितना एतमाद है, देखिए कितना कॉन्फिडेंस है। सबके सामने कह रही है कि अल्लाह ने तो कहीं कुरान मजीद में सूरह फातिहा से नास तक पूरा कुरान मैंने पढ़ लिया, पूरे कुरान में कहीं ऐसी आयत नहीं है कि अल्लाह ने यह कहा हो लानत है गोदने वाली औरतों पर और लानत है गुदवाने वाली औरतों। अब्दुल्लाह बिन मसूद ने कहा नहीं है, मौजूद है कुरान। औरत ने कहा कि नहीं है। अल्लाह अकबर। और आप भी पढ़िए सूरह फातिहा से नास तक पढ़िए, पूरे कुरान में कहीं इसका तस्करा ही नहीं मिलेगा आपको। वो औरत कह रही कि नहीं है, अब्दुल्लाह बिन मसूद कह रहे कि है। अल्लाह अकबर। औरत का कॉन्फिडेंस, उधर हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद का इस्तेबाल। बाद में अब्दुल्लाह बिन मसूद ने कहा, और सच है जाहिर में देखो ऐसे अल्फाज नहीं मिलेंगे आपको। बाद में अब्दुल्लाह बिन मसूद ने उस औरत को समझाया, कहा कि जरा ये बताओ प्यारे नबी ने लानत भेजी है कि नहीं? औरत ने कहा प्यारे नबी ने तो लानत भेजी है। कहा और कुरान में यह आयत है कि नहीं? वमा आताकुमुर रसूल फखुजू वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, कि अल्लाह के रसूल जो हुक्म देते हैं उसे ले लो कबूल करो और जिससे मना करते हैं उसे रुक जाओ। कहा यह आयत तो है। कहा जब प्यारे नबी ने लानत भेजी है तो वो लानत इस आयत की रोशनी में अगर देखो तो वो अल्लाह की लानत हुई। हुक्मे रसूल अल्लाह का हुक्म हुआ, इस तरह लानते रसूल अल्लाह की लानत हुई। दोनों अपनी अपनी जगह सही थे। अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु की बात भी सही थी, वो इस्तिंबात कर रहे थे, और उस औरत की बात भी सही थी कि अल्फाज में तो कही, लेकिन ये वाकिया जहां बहुत सारी बातें बताता है उसमें एक समझने की बात यह कि औरतों में तालीमी इल्म का कितना शौक पैदा हुआ, शरीयत का कितना गहरा इल्म आम औरतें रखा करती थी सहाबा के जमाने में, कि एक औरत एक जी इल्म सहाबी जो तबके सहाबा के बड़े उलमा में शुमार होते हैं उनके आगे मजमे आम में चैलेंज बन के खड़ी होती है और एक ऐसा सवाल करती है जो कि वही सवाल है। बच्चों की अगर बात करें, प्यारे नबी की बैसत के बाद बच्चों में जो इल्म का रुझान आया, इल्म का शौक आया, आपको मालूम है बदर की जब जंग हुई 70 काफिर कैद होकर आए। अब बहरहाल वो उसकी तफसीलात हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला मौका था, 70 काफिर कैद होकर आए, क्या करें इनके बारे में, क्या फैसला किया जाए। काफी मशवरों के बाद ये तय हुआ फिदिया लेके सबको आजाद कर दिया जाए। तो आपको मालूम है सबको आजाद किया गया फिदिया लेकर, बास कैदी ऐसे थे काफिर कैदी, उनके पास अपनी रिहाई को में देने के लिए फिदिया के तौर पर देने के लिए रुपया पैसा नहीं था। तो प्यारे नबी ने क्या रास्ता निकाला उनकी आजादी और रिहाई के लिए? आपने कहा ऐसा करो, लिखना पढ़ना आता है। कहा तुम्हारा फिदिया ये है, मदीने के बच्चों को लिखना पढ़ना सिखाओ। काफिर और वो भी कैदी जो जंग के लिए आए, मुसलमानों से लड़ने के लिए आए, इल्म की कितनी कदर की देखिए, और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तड़प देखिए, मदीने के ये बच्चे लिखना पढ़ना सीख जाए। आपने उन कैदियों से कहा तुम में से जिसको लिखना पढ़ना था वो मदीने के बच्चों को लिखना पढ़ना सिखा दे। अल्लाह हू अकबर। मदीने के करीब एक देहात था, उस देहात में मस्जिद बनी या जमात का अहतमाम हुआ तो बात यह आई कि इमामत कौन करे। अब इमामत के सिलसिले में शरीयत का कायदा यह है कि यह उम्मुल कौम अकरअहुम लिकिताबिल्लाह, कि इमामत का हकदार वो होगा जिसे कुरान मजीद सबसे ज्यादा याद हो, जो कुरान मजीद अच्छा पढ़ता और कुरान मजीद सबसे ज्यादा याद हो, ये इमामत के लिए इमाम के इंतखाब का मेयार और पैमाना है। अब हुआ कि इस बस्ती में इमाम कौन बने,
तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए इस पैमाने के मुताबिक देखा गया कि बस्ती में कुरान सबसे ज्यादा किसको याद है, कौन सबसे अच्छा कुरान पढ़ता है, पूरे गांव में पूरी बस्ती में सबसे ज्यादा कुरान किसे याद था, हजरत अमर बिन सलमा को याद था। सारे बस्ती वालों ने मिलकर अमर बिन सलमा को अपना इमाम तस्लीम किया, इमामत के लिए आगे बढ़ाया, 5 टाइम की नमाजें अमर बिन सलमा पढ़ाते थे, हत्ता के रिवायत में नमाज जनाजा भी वही पढ़ाते थे। और आपको मालूम है उनकी उम्र कितनी थी उस वक्त, सिर्फ और सिर्फ 7 साल, 7 साल, यकीन नहीं आता, पूरी बस्ती में 7 साल की उम्र का बच्चा पूरी बस्ती में कुरान का सबसे ज्यादा हाफिज। क्यों? वो खुद कहते हैं कि लोग जो मदीने में मुख्तलिफ वफूद आते थे, प्यारे नबी से मुलाकात कर कर के जाते थे, इनकी बस्ती पर से गुजरते थे, शौक ऐसा था कि गुजरने वाले लोगों से मिल मिल कर ही अपने इस बचपने में आपने क्या क्या कुरान सीखा है, क्या आयतें सीखी हैं, गुजरने वाले इन्हें बता के जाते, सिखा के जाते, लोगों की जबानी सुन सुन कर कुरान सबसे ज्यादा इन्हें याद था। 7 साल की उम्र में अपने कबीले के इमाम बन गए, फराइज पढ़ा रहे और नमाज जनाजा पढ़ा रहे। अल्लाह अकबर। इसलिए मोहतरम भाइयों, इस्लाम खालिस इल्मी मजहब है, खालिस इल्मी मजहब है। यहां आप इल्म हासिल किए बगैर प्रैक्टिकल मुसलमान नहीं बन सकते, एक अच्छे मुसलमान नहीं बन सकते। अच्छे मुसलमान बनने के लिए इल्म हासिल करना बहुत जरूरी, जैसे आपने सुना तलबुल इल्म फरीजतुन अला कुल्ली मुस्लिम, मुसलमान हर मुसलमान मर्द पर, हर मुसलमान औरत पर इल्म का हासिल करना फर्ज है। अच्छा, इल्म एक दरिया है, इल्म एक समंदर है। क्या चीजें हैं जिन्हें सबसे पहले तरजीही तौर पर सीखना है, वो याद रखिए कब्र के 3 सवालात। कब्र में जो 3 सवालात होंगे, मर रब्बुक, मन नबीयुक, मा दीनुक, सबसे पहले इल्म हासिल करते हुए सीखते हुए अपनी नई नस्लों को सिखाते हुए ये 3 चीजों की मारिफत, इन 3 बातों का इल्म, सबसे पहले हमारे रब की मारिफत, रब की पहचान, अल्लाह वो हमारा खालिक, वो हमारा मालिक, वो हमारा मुदब्बिर, वो हमारा माबूद बरहक, अल्लाह का हक तौहीद क्या है, अल्लाह का हक वहदानियत क्या है, अल्लाह की इबादत क्या है, अल्लाह की इबादत कैसे, अल्लाह की मारिफत, और उसके बाद नबी की मारिफत। दुनिया में रहनुमा बहुत है, रहबर बहुत है, लीडर्स बहुत है, लेकिन हमारा जो लीडर है, हमारे जो रहनुमा है, हमारे जो रहबर है, वो नबी उम्मी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनके बारे में हमारा ये ईमान और अकीदा है कि दुनिया में आपके आने के बाद जन्नत तक जाने वाला तन्हा रास्ता आपका बताया हुआ रास्ता है, आपके रास्ते बताए हुए रास्ते से हट कर कोई चलेगा उसे कभी जन्नत नहीं मिलेगी। मसलक के सुन्नत पे सालिक चला जा बेधड़क, मसलक के सुन्नत पे सालिक चला जा बेधड़क, जन्नतुल फिरदौस को सीधी गई है ये सड़क। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मारिफत, आपके हुकूक क्या है, आप पर ईमान लाने का तकाजा क्या है, और तीसरी चीज है मा दीनुक, तुम्हारा दीन क्या है। दुनिया में मजाहिब बहुत है, दुनिया में रिलीजियस बहुत है, मजाहिब बहुत है, अदियान बहुत है, दीन इस्लाम ही क्यों, दीन इस्लाम की खसूसियत क्या है, हम इस्लाम ही पे क्यों चलते हैं, हम मुस्लिम क्यों कहलाते हैं, ये सब वो बातें हैं जिनका जानना हर मुसलमान मर्द और औरत के लिए जरूरी है। और यही वजह है मोहतरम भाइयों, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह शाम के अज़कार में 3 दफा पढ़ते थे, क्या है, रज़ीतु बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लाम दीना व बि मुहम्मदिन नबिय्यन व रसूला। हाँ, प्यारे नबी को ये जिक्र इतना पसंद था, जब मशहूर है ना हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तौरात लाकर एक मरतबे पढ़ते हुए बैठे प्यारे नबी के सामने, तौरात मूसा अलैहिस्सलाम में उतारी गई किताब,
लेकिन कुरान के नाजिल होने के बाद तौरात मनसूख हो चुकी। अब हिदायत पाने की गरज से ना तौरात पढ़ सकते हैं आप, ना इंजील पढ़ सकते हैं आप। प्यारे नबी मौजूद है, प्यारे नबी पे कुरान नाजिल हो रहा है। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु प्यारे नबी के सामने तौरात पढ़ने लगे, समझ रहे थे कि कोई शायद मुमानात ना हो, रुकावट ना हो। वो तौरात पढ़ रहे, प्यारे नबी के सामने पढ़ रहे, और प्यारे नबी का चेहरा गुस्से से सुर्ख हुआ जा रहा है। इतने में अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु आ गए। उन्होंने एक तरफ हजरत उमर को तौरात पढ़ते हुए देखा, एक तरफ प्यारे नबी के चेहरे को भी देखा जो गुस्से से सुर्ख हो गया है। आपने हजरत उमर को तंबी करते हुए कहा, हजरत उमर को तंबी करते हुए कहा सकीलत का सवाकिल मा तरा मा बिवजह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ऐ उमर, गुम करने वाली आप तुम्हें गुम करे, प्यारे नबी के चेहरे को नहीं देख रहे हो क्या? तब हजरत उमर ने नजरें उठाई, प्यारे नबी के चेहरे को देखा, गुस्से से सुर्ख हो गया आपका चेहरा। हजरत उमर फौरन घुटनों के बल बैठ गए, घुटनों के बल बैठ के प्यारे नबी के गुस्से को ठंडा करने के लिए हजरत उमर ने उस वक्त जो अल्फाज कहे वो यही थे, رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا। मैं राजी हो गया अल्लाह से रब होने के एतबार से, राजी हो गया इस्लाम से दीन होने के एतबार से, और राजी हो गया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नबी और रसूल होने के एतबार से। यहां प्यारे नबी का गुस्सा ठंडा हुआ। ये तीन चीजों की मारिफत, अल्लाह, नबी और इस्लाम, ये हर मुसलमान को इसकी मारिफत होनी चाहिए, और हर मुसलमानों के बच्चे बच्चे को इस सिलसिले में इल्म दिया जाना चाहिए। और मोहतरम भाइयों, मुझे ज्यादा गुफ्तगु नहीं करनी है, जैसे शेख ने फरमाया, तलब इल्म के सिलसिले में उम्र की कोई कैद नहीं, शर्मो हया भी नहीं होना चाहिए, शर्मो हया कभी रुकावट बननी नहीं चाहिए तलब इल्म के सिलसिले में। सीखिए, हम लोग इधर शेख की बस्ती हरबन हल्ली गए हुए थे एक मरतबे, वहाँ एक बहुत ही अच्छा एक नया तजुर्बा हरबन हल्ली के उलमा ने किया, बहुत अच्छा लगा। क्या है, वो लोग मुआशरे के जिनको कुरान पढ़ना नहीं आता है, 40 दिनों में उनको कुरान पढ़ना सिखाए, सिर्फ 40 दिन। अलिफ भी जिनको नहीं आता, अलिफ बाता सा भी जिनको नहीं आता हो, और उसका इख्तितामी इजलास था जिसमें शिरकत का मौका मिला, तो उसमें बता रहे थे 40 दिनों की ये जो कोशिश है वहां के उलमा ने की, जिसमें ऐसे लोग जिनको अलिफ भी नहीं आता था, 40 दिनों की कोशिश में अल्हम्दुलिल्लाह 22 ऐसे अफराद निकले जो बाकायदा आप हिज्जे करके कुरान पढ़ लेते हैं, सिर्फ 40 दिन, क्योंकि लॉकडाउन था, लॉकडाउन में सब लोग घरों में बेकार थे, कोई काम काज नहीं था। उलमा ने जो है कहा कि चलो कुछ इल्म की खिदमत करते हैं और कुछ भला हो जाए कौम का, तो जिन लोगों को कुरान पढ़ना नहीं आता कुरान सिखाए। ये बहुत कामयाब तजुर्बा, 40 दिनों में उनका एग्जाम भी रखा गया। मैंने मुमतहिन से बात की तो मुमतहिन ने, जिसने इम्तिहान लिया उनका, उन्होंने कहा मैं खुद हैरान रह गया, मुझे भी यकीन नहीं आ रहा था क्या 40 दिन की कोशिश से इतना अच्छा ये लोग कुरान पढ़ना सीख। जरूरत है शर्म होया रुकावट ना। वैसे तो पहले हम उलमा की जिम्मेदारी बनती है कौम को यानी उभारना, और ये सब प्रोग्राम नए नए पेश करना, अवाम तो अल्हम्दुलिल्लाह शौक दिलाने पर बढ़ चढ़ के आगे आते हैं, सीखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन आपकी तरफ से भी बहरहाल इस सिलसिले में पेशरफ होनी चाहिए। इल्म के सिलसिले में कभी शर्म होया रुकावट ना बने, और एक मनसूबाबंदी होनी चाहिए। देखिए, चीज है इल्म की दो मिकदार, एक जिसे फर्ज़-ए-ऐन बोलते हैं, यानी इल्म का वो हिस्सा जिसका हासिल करना एक एक मुसलमान पे फर्ज है, और एक इल्म है जिसे बोलते हैं फर्ज़-ए-किफाया, चंद लोग अगर वो हासिल कर लिए तो पूरी उम्मत की जानिब से फर्ज अदा हो जाता है। समझ, अब देखिए दो किस्म के इदारे हैं, एक है इंडिया में बड़े बड़े मदरसे, यूनिवर्सिटियां, समझ वाली बात, बड़े बड़े मदरसे,
लखनऊ, जामिया सल्फिया बनारस, बड़े बड़े मदरसे मसलन, ये सब ये क्या करते हैं, ये वो इल्म सिखाते हैं जो फर्जे किफाया है, शरीयत का तफसीली इल्म, हलाल क्या है, हराम क्या है, जायज क्या है, नाजायज क्या है, कुरानी आयतों की तफसीर क्या है, अहादीस की शरह क्या है, ये इल्म हासिल करना सारे मुसलमानों पे फर्ज नहीं है। हर दौर और हर जमाने में कौम के और उम्मत के चंद बच्चे जाएं और ये इल्म हासिल करें, ठीक है। लेकिन एक इल्म है जो कहां दिया जाता है, मस्जिदों की में जो सुबह शाम मकातिब में पढ़ाया जाता है, ये वो इल्म है जो फर्ज़ ऐन है। फर्ज़ ऐन है मसाजिद का जो जाल बिछा हुआ है, सुबह शाम हमारे बच्चे मस्जिदों में हाजिरी देते हैं, नाजिरा कुरान पढ़ते हैं, फिर सवाल जवाब की शक्ल में तौहीद क्या है, तौहीद की कितनी किस्में हैं, हाँ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, दलील दीजिए, ये छोटी छोटी बातें जो हमारे बच्चे सीखते, ये फर्ज़ ऐन है। इसलिए एक मंसूबाबंद तरीके से हर गांव में मकतब लाजिमन होना चाहिए। मस्जिद आप झोपड़ी की बनाइए कोई बात नहीं, लेकिन पहले दिन से मकतब चलाइए। जिस मस्जिद में मकतब नहीं चलता, उस मस्जिद में आप लाखों के झूमर लगा लीजिए, लाखों की कालीनें बिछा लीजिए और आप एयर कंडीशन कर दीजिए मस्जिद को। मकतब अगर नहीं चल रहा है, वो मस्जिद अपने किरदार में अधूरी है। समझ में आ रही बात, मस्जिद भले से सीधी सादी हो, नई नस्लों को इल्म देने की कोशिश करें और इस सिलसिले में किसी भी किस्म की कोताही ना करें। और एक मंसूबा मंदिर हर बस्ती में सारे बच्चे मकतब में पढ़े, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होने चाहिए जो जाए और जामियात वगैरह में जाकर शरीयत का तफसील इल्म हासिल करे। जरूरत है कि हम एक मंसूबा बंद तरीके से इस सिलसिले में आगे बढ़े। मसाजिद के जो जिम्मेदार हैं, बस्ती के जो जिम्मेदार हैं, उनकी जिम्मेदारी बनती है। वैसे अल्हम्दुलिल्लाह अगर हमारी माएँ बहनें अगर कोशिश करें, माँ की गोद पहला मदरसा है, एक माँ जैसे बना सकती है। अभी आपने मिसालें सुनी, इमाम शाफई को शाफई किसने बनाया, इमाम अहमद को इमाम अहमद किसने बनाया, उनकी तरक्कियों की पहली ईंट उनकी माओं ने रखी है कि अगर माओं में ये तालीमी शूर आ जाए, ये तरबियती शूर आ जाए, अब माएँ अपने बच्चों को बहुत कुछ बना सकती हैं। माओं का माओं की गोद ये अपनी नई नस्लों का पहला मदरसा है, और उसके साथ देखो माहौल बहुत खराब है, माहौल बहुत खराब है, बच्चों पर, न्यू जनरेशन पर, नई नस्लों पर बहुत तवज्जो। ये हम सिर्फ छोटे मासूम बच्चों की बात नहीं कर रहे, ये जो हमारा यंग जनरेशन है ना, जो कॉलेजों में पढ़ रहा है, यूनिवर्सिटियों में पढ़ रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह उनमें बाज़ वाकई बड़े दीनदार भी हैं, उनके ख्यालात को जानकर, उनकी शरीयत की पाबंदी को देखकर रश भी आता है। लेकिन एक बड़ा तबका ऐसा है हमारे न्यू जनरेशन का, कॉलेजों में पढ़ने वाले नौजवानों का, बड़े फितनों में मुब्तला है वो, दीन के सिलसिले में शकूक व शुबहात। क्यों शकूक व शुबहात? वो सब बचपन से पढ़े हैं मिशनरी के स्कूलों में, क्रिश्चियन असाज़ा के पास, और उन्होंने इस्लाम के सिलसिले में ऐसे शकूक व शुबहात डाल रखे हैं, और किसी आलिम से पूछने की कभी जुरत भी ना की इसने, शकूक व शुबहात पालना है। एक तरफ इश्क व मोहब्बत का फितना है, लड़कियों का फितना है, क्या क्या सब फितने हैं, ये मोबाइल ने आकर तो क्या बताएं, इस मोबाइल की वजह से हर किस्म की खराबी हमारे घर में नहीं, हमारे जेब में मौजूद है। अल्लाह के तक्वे के बगैर, अल्लाह की खशियत और अल्लाह के खौफ के बगैर अगर ये इंटरनेट मैं अपने हाथ में रखता हूँ, ये मोबाइल अपने हाथ में रखता हूँ, तो मेरी बर्बादी के लिए किसी और वसीले की ज़रूरत नहीं, ये मोबाइल काफ़ी है आज मेरे बर्बाद होने के लिए, मेरे मकसद ज़िंदगी से हटने के लिए, मेरे सिराते मुस्तकीम से मुझे हटाने के लिए ये मोबाइल काफ़ी है। अल्लाह का अपने बच्चों को मोबाइल दिलाने से पहले, उनका मोबाइल रिचार्ज करने से पहले अल्लाह का खौफ दिलाइए उन्हें, अल्लाह के खौफ का सबक पढ़ाइए उन्हें, आखिरत आने वाली है बताइए उन्हें, कैरेक्टर क्या चीज़ है, अखलाक क्या चीज़ है, अखलाक के जेवर से सवारिए उन्हें, आरास्ता कीजिए उन्हें। और जब आपको
उनके अखलाक और किरदार पे एक एतमाद और एक कॉन्फिडेंस आ जाता है, तब आप मोबाइल भी दिलाइए, रिचार्ज भी कीजिए, क्योंकि वो बच्चे इंशाल्लाह उधर अल्लाह का खौफ जहाँ आ जाए ना, जिस दिल में अल्लाह का खौफ आ गया वो इंसान जिम्मेदार इंसान बनकर जिएगा, उसकी जात से कभी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, वो जलवतों में जैसा होता है खलवतों में भी वैसे ही रहेगा, पब्लिक के सामने वो जैसे रहता है तन्हाइयों में भी वैसे ही रहेगा, वो पब्लिक के सामने एक्टिंग करे और तन्हाई में जाए तो सारी बुराइयां करे, ऐसा नहीं होगा। शर्त यह है कि अल्लाह तबारक व तआला का तक्वा, अल्लाह का खौफ और अल्लाह की खशियत हमारी दिलों में हो। वक्त हो गया, मैं दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला से कि परवरदिगार आलम, माशाल्लाह मुझे नहीं मालूम था आज ही मैं पुरानी मस्जिद के तसव्वुर से आया, अल्लाह का शुक्र है कि मस्जिद शहीद होकर ये वसी और इस मस्जिद आलिशान मस्जिद बन रही है। हमारी दुआ है जैसे मस्जिद कुशादा हो रही है, अल्लाह करे कि तो किताब सुन्नत की दावत भी उसी तरह से फैले, ये मस्जिद मरकज हिदायत बन जाए और यहाँ अच्छा खासा मकतब चले। अल्हम्दुलिल्लाह पिछले सालों में यहाँ बड़ी कामयाबी से मकतब चलता रहा है, फिर से उसको जिंदा कीजिए और तालीमी बेदारी अपनी बस्ती में अपने शहर में लाइए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला जो लोग भी जो जिम्मेदारान जो मुंतजमीन जो माएँ बहनें जो भी नौजवान यहाँ किताब व सुन्नत की दावत व तबलीग की नशर व इशाअत की कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह ताला उनकी मेहनतें कोशिशें काविशें कबूल फरमाए और ज़खीरे आखिरत बनाए। आमीन व सल्लल्लाहु वसल्लम على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.